वाह, ये क्या है? ये तो डंपर ट्रक है। उसके पीछे क्या है? ये तो ट्रक है। चलो इसको देखते हैं ये कैसे चलता है। ओ वाह, यहाँ पर देखो बहुत सारी गाड़ियां हैं। ओ वाह, ये देखो ट्रेन, ये देखो कूड़ा भरने वाला। ओ वाह, ये देखो बैलगाड़ी। ओ वाह, ये छोटी जेसीबी, ये डॉग। ओ कितने अच्छे लग रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारी गाड़ियां। ओ वाह, ये देखो रिक्शा, ये देखो कार। ओ वाह, ये देखो हेलीकॉप्टर। ओ ये क्या है? ये तो एलिफेंट है। ओ वाह, टुक टुक की कितनी बज रहा है। चलो अब हम इन सब गाड़ियों को चलाते हैं और देखते हैं ये कैसे चलो सबसे पहले हम रिक्शे को चलाते हैं और देखते हैं। चलो हम इसमें अब चाबी भर देते हैं और देखते हैं कैसे चलता है। ओह वाह, कितना अच्छा लग रहा है। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाते हैं। ओह वाह, ये क्या है? ये तो ट्रेन है। चलो इसमें हम डोरी खींचते हैं और देखते हैं ये कैसे चलता है। चलो इसकी हम डोरी खींच देते हैं। अब देखेंगे ये कैसे चलेगा। ओह वाह, चलो देखते हैं। ये तो फंस गया, अब चलेगा। ओह वाह, वो पहुंच गया। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाते हैं। ओह वाह, ये क्या है? ये तो बैलगाड़ी है। चलो इसमें चाबी भरते हैं और देखते हैं ये कैसे चलता है। ओह, इसमें तो डोरी लगा हुआ है। चलो इसकी डोरी खींचते हैं और देखते हैं ये कैसे चलता है। ओह वाह, कितना अच्छा लग रहा है। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाते हैं। ओह ये क्या है? ये तो कार है। चलो इस कार को अब हम चलाएंगे और देखेंगे ये कैसे चलता है। चलो इसकी डोरी खींचते हैं। ओह वाह, और ये तो रिक्शे को भी साथ ले गए। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाते हैं। ये क्या है? ये तो ट्रक है। चलो इसमें हम दो तीन गाड़ियां भर लेते हैं। चलो ये वाली जेसीबी इसके अंदर रख लेते हैं। और कौन सी? ये वाली जेसीबी को रख लेते हैं। और ये बस इसमें हम रख लेते हैं। चलो अब इसको हम चलाते हैं। ओह वाह, ये भी यहाँ पहुँच गया। और इस बैलगाड़ी को भी हम किनारे कर देते हैं। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाएं। ओ वाह, ये क्या है? ये तो हेलीकॉप्टर है। चलो इसको भी हम चलाते हैं और देखते हैं। ओ इसकी डोरी खींचेंगे और देखेंगे। ओ वाह, ये तो इसमें लड़ गया। चलो ये क्या है? ये तो डुगडुगी है। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाएंगे। ओ वाह, ये क्या है? ये तो कार है। चलो इसको यहाँ पुल पर रखते हैं और देखते हैं। ओ शिट, ये तो यहाँ पर फंस गया। चलो इसको छोड़ते हैं। ओ वहाँ पर पहुँच गया। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाते। ओ वाह, ये क्या है? ये तो इसमें शेर है पिंजरे में। चलो इसको भी हम चलाते हैं। ओ वाह, ये तो वहाँ पर पहुँच गया। चलो अब हम दूसरी गाड़ी चलाते हैं, देखते हैं। ओ वाह, ये तो टेम्पू है। चलो इसको भी यहाँ पर चलाते हैं। ओ शिट, यहाँ पर पहुँच गए। चलो इसको किनारे कर देते हैं। अब कौन सी गाड़ी चलाएंगे? ये वाली जेसीबी। चलो ओ वाह, ये भी वहाँ पर पहुँच गया। चलो अब हम ये वाली गाड़ी चलाएंगे। इसके अंदर भी शेर है पिंजरे में। चलो वाह, चलो देखते हैं। ओह शिट, वहाँ पर पहुँच गया। चलो अब हम इस मुर्गे को देखते हैं ये कैसे चलता है। इसकी हम डोरी खींचेंगे, यहाँ पर लगी हुई। चलो देखते हैं।